तो गाइस अब हम आपको साउंड टेस्ट करवाएंगे इस इनोवा के साउंड सिस्टम की, जो कि स्टॉक स्पीकर और स्टॉक अपना म्यूजिक सिस्टम के साथ आता है। तो एक बार इसका साउंड टेस्ट करते हैं। तो गाइस ये था इनोवा का, आपने स्टॉक साउंड सिस्टम सुना होगा। ये टॉप मॉडल है और ये साउंड सिस्टम आता है इसके अंदर। और इसके अंदर हमें 6 स्पीकर मिलते हैं, जो कि 2 ट्विटर है वहाँ पे, और 2, एक स्पीकर इस डोर में, एक इस डोर में, और 2 रियर डोर्स में है यहाँ साइड कॉर्नर्स के अंदर, इधर दोनों तरफ। तो स्पीकर क्वालिटी बहुत अच्छी है, बेस बहुत अच्छा है, एक डिसेंट सी आवाज़ बनाती है गाड़ी, जो कि काफ़ी अच्छी लगती है। डिस्टोर्शन नहीं है साउंड के अंदर बिल्कुल भी, और सर पे भी लगती है, बहुत अच्छी आवाज़ है गाड़ी की। तो गाइस थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना चैनल को।